देखिए, मुकेश साहनी के प्रति लोगों की दीवानगी इस कदर है, जब आगे हम आपको वीडियो में बताएंगे तो आप भी सुनने के बाद कहिएगा कि भैया जलवा हो तो मुकेश साहनी जैसा, वरना ना हो। देखिए, मुकेश साहनी अपने पूरे काफिला के साथ, दल बल के साथ बेगूसराय जा रहे थे, जहां बेगूसराय में उनका ससुराल भी है। और बीच रास्ते में देर शाम का वक्त था, जब लोगों ने मुकेश साहनी के काफिला के सामने आकर खड़े हो गए और आवाज लगाने लगे कि साहनी जी जरा रुकिए। और देखिए, मुकेश साहनी का काफिला रुकता है। हजारों की संख्या में जो आसपास के लोग थे, उसमें से लगभग 100 से आदमी फूल और माला लेकर मुकेश साहनी के काफिला के पास दौड़े और अपने नेता मुकेश साहनी का जोरदार स्वागत किया। तस्वीरें जब सामने आई तो सोशल मीडिया पर पूरा भौकाल जो है वह भैया मुकेश साहनी का बन गया। देखिए, मुकेश साहनी आपको पता है कि निषाद के सबसे बड़ा नेता है, सन ऑफ मलाह के नाम से जाने जाते हैं और बिहार सरकार के पूर्व में मंत्री रह चुके हैं। हालांकि मुकेश साहनी इस बार पूरी तरीके से अपने समाज के लिए, अपने हक और अधिकार के लिए लोगों के बीच में जाकर मुकेश साहनी संकल्प यात्रा निकाले हुए हैं कि किसी भी कीमत में निषाद को उसका आरक्षण दिलाएंगे। और मुकेश साहनी इन दिनों चर्चा में लगातार हैं, क्योंकि आपको मालूम है मुकेश साहनी इस बार ठान चुके हैं कि भैया 2025 के चुनाव में, जो विधानसभा का चुनाव है, उसमें साहनी के नाम का जो सिक्का है, साहनी के नाम का जो जलवा है, वह हम दिखा कर रहेंगे। मुकेश साहनी फिलहाल महागठबंधन के साथ है। इस बार कितना सीट पर लड़ेंगे, हालांकि दावा तो 40 सीट का मुकेश साहनी कर रहे हैं, लेकिन फिलहाल चर्चा कर रहे थे हम कि मुकेश साहनी जब बेगूसराय जा रहे थे, देर रात का समय था, हजारों लोग जब मुकेश साहनी के सामने आकर उनका जोरदार स्वागत किए तो माहौल तो भैया बनेगा ही। आसपास के लोग भी देखने लगे कि भाई कौन है, तब मालूम चला कि मुकेश साहनी आए हुए हैं। देखिए, जिस तरीके से पूरे बिहार में अपने नाम का डंका मुकेश साहनी का बज रहा है, और खास करके निषाद समाज के अभी के वक्त में मुकेश साहनी जो है सबसे बड़ा नेता बन रहे हैं। और वही वजह है कि महागठबंधन में मुकेश साहनी को जो तजब्बू है वह ज्यादा दिया जा रहा है। देखिए, कहा जा रहा है कि अगर महागठबंधन की सरकार बनी तो डिप्टी सीएम मुकेश साहनी होंगे। मुकेश साहनी खुद मंच से इस बात को भी कह रहे हैं। बहरहाल देखिए, बेगूसराय जाने के क्रम में जो वाकया है, जिसकी चर्चा अब पूरे सोशल मीडिया पर हो रही है। बहरहाल आप क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। बिहार 104 आप देख रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।